अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर अहमद आज आपके लिए नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो आज हम डिस्कस करेंगे जो फीड लॉट फैटनिंग के जो एनिमल्स हैं उनको आपने फर्स्ट 15 डेज़ का प्रोटोकॉल कैसे होगा। जानवर जब मंडी में आता है उसका वेट रिड्यूस हो जाता है ऑटोमेटिकली, क्योंकि वो स्ट्रेस में होता है। जानवर स्ट्रेस में कैसे आता है? जब सफ़र करता है इधर से उधर मंडी में, जानवरों को देख के पता नहीं कब के व्यापारियों ने लेके खड़े किए होते हैं, कहाँ से आते हैं जानवर, किस किस गाँव से, कहाँ से, वो स्ट्रेस में आया हुआ होता है जानवर। वो पहले तो वेट रिड्यूस कर किया होता है उसने काफ़ी सारा, कुछ नहीं ज़्यादा, मैं तो 20 kg भी देखा है कि जानवरों ने वेट रिड्यूस किया होता है, बस फॉर फर्स्ट 15 डेज़ में वो फॉर्म पे आते हैं तो रिकवर कर लेते हैं। तो आज मैं फर्स्ट 15 डेज़ का आपको प्रोटोकॉल बताऊंगा कि क्या 15 डेज़ में आपने क्या करना है। पहले तो जो आपने जानवरों को लाना है उनको आपने घास देनी है 1-2 दिन, घास और तूड़ी मिक्स करके दे दें या घास अकेली भी दे सकते हैं। वो जानवर स्ट्रेस फ्री होगा। अगर आप देखते हैं कि कुछ जानवर थोड़े से ज़्यादा उनको बुखार वगैरह हो रहा है, आपने टेम्परेचर से थर्मोमीटर से नोट करना है आपने, तो आप उनको इंजेक्शन लगा सकते हैं, ठीक है, डिक्लोरान वगैरह के इंजेक्शन, या फिर आप डिक्लोस्टार लगा दें, एनाल्जेसिक इंजेक्शन लगा दें। उसके बाद फर्स्ट 15 डेज़ में आपने उनको घास देनी है, पहले एक हफ़्ता तकरीबन घास देनी है उनको, वनडे पे नहीं लेके आना, घास और तूड़ी मिक्स करके दें। आहिस्ता आहिस्ता घास कम करते रहें तूड़ी पे। अगर आपने बिल्कुल फैटनिंग तूड़ी पे ही करनी है तो आप उसको तूड़ी बढ़ाते रहें। थर्डली आपने ये करना है कि उनको आइवर जब वो स्ट्रेस फ्री हो जाए 1 वीक के बाद आपने उनकी वैक्सीनेशंस करनी है। गल घोटू की, मुंह खुर की, चौड़े की, 3 वैक्सीन होती हैं। ये 15 डेज़ बाद वैसे तो करते होते हैं, तो आपने कोई ना कोई इनमें से एक वैक्सीन कर देनी है 1 हफ्ते के बाद। उसके बाद सर है कि जानवरों को आइवरमेक्टिन लगाना है, ठीक है, वैक्सीन लगाने से पहले लगा लें आप, ठीक है, कुछ दिन का वक्फा दे लीजिएगा, 2 या 3 दिन का। आइवरमेक्टिन इंजेक्शन से ये होगा कि इनके सारे जरासीम वगैरह जो पैरासाइट्स हैं, सॉरी इंसेक्ट्स वगैरह, वो मर जाएंगे। उसके बाद आपने इनकी डिवॉर्मिंग करनी है पहले हफ्ते के अंदर ही, पहली डिवॉर्मिंग मुंह के ज़रिए करेंगे डिवॉर्मिंग आप। पंच, थंडर और बहुत सारी हैं मेडिसिन हैं, अल्बेंडाजोल वगैरह, आपने अच्छे लेना डिवॉर्मर, उससे आपने इनकी डिवॉर्मिंग कर देनी है। डिवॉर्मिंग करने के बाद उस पर डोज वगैरह लिखी होती है मेडिसिन के ऊपर ही, डिवॉर्मर के ऊपर। डिवॉर्मिंग करने के बाद आपने जानवरों को खोल देना है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता अपनी फीड पिलाना है। ये नहीं कि अगर आपने उनको 2 kg वंडा देना है तो पहले दिन से ही 2 kg वंडा दे दें, इस तरह नहीं, वो पिक नहीं करेगा। आपने उसको आधा किलो से शुरू करना है वंडा। एक दिन आधा किलो दिया, 1-2 दिन बाद आप किलो कर दें, फिर एक मतलब कुछ दिनों बाद, 3-4 दिनों बाद उसके आगे आप 1.5 किलो कर दें, फिर 2 किलो पे इस तरह ला के अपनी मेनटेन करेंगे। पहली डिवॉर्मिंग के 15 डेज़ के बाद दोबारा आपने डिवॉर्मिंग करनी है। डिवॉर्मिंग करने के बाद जानवर आपका माशाल्लाह फिट हो जाएगा 15 डेज़ के बाद। उनका पहला वज़न फार्म पे आते ही करना है, दूसरा वज़न आपने 15 डेज़ के बाद करना है। असल वेट 15 डेज़ के बाद जो होगा वो काउंट किया जाता है। फिर आपने इनकी हर 15 डेज़ के बाद वैक्सीन्स कर देनी है। जो ज़्यादा ख़तरनाक गल घोटू बच्चों के अंदर 90% नहीं आता, तो गल घोटू से पहले आप मुंह खोर बहुत इंपॉर्टेंट है, मुंह खोर की करें सबसे पहली वैक्सीन फर्स्ट वीक के अंदर ही। उसके 15 डेज़ के बाद आप कर दें ये चौड़े मार की दवाई, ये जो वैक्सीन है ये कर दें। उसके बाद आप गलघोटू की भी एक्स्ट्रा एडिशनल सिक्योरिटी के लिए कर दें, वो उसके अगले 15 डेज़ के बाद। इस तरह अपने फार्म पे जानवर को रखना है, जानवर खोल के रखें, जानवर स्ट्रेस फ्री रहेगा। उसके बाद जानवरों को आप उनकी फीड टाइम पे दें। ये नहीं कि अगर आपने 10 o'clock या 9 o'clock सुबह का टाइम रखा है, एक दिन 9 o'clock दे रहे हैं, अगले दिन 12 o'clock दे रहे हैं, इस तरह नहीं। जो टाइम है फिक्स टाइम। जानवरों की फीडिंग की जगह अलग होनी चाहिए, जहाँ जानवर दिन को बैठे वो अलग होनी चाहिए। रात का शेड वैसे तो आमतौर पर अलग होना चाहिए, लेकिन एक ही है तो खैर है। फीडिंग का टाइम लेकिन अलग होना चाहिए, फीडिंग की प्लेस। फीडिंग टाइम पे जानवर को वहाँ भेजें, फीड जब जानवर खा ले उसको वापस अपनी जगह जुगाली करेगा, उसका मैदा भी सेट रहेगा और वो फिट वर्क करेगा। इस तरह वज़न भी ज़्यादा बढ़ाएगा। जानवरों के पानी में चूना, बुझा हुआ चूना मिलाएं, ठीक है, थोड़ा सा, उससे काई वगैरह नहीं लगेगी। इसके अलावा गाय जानवरों को जब खुला छोड़ें तो उनकी जो रस्सियाँ वगैरह हैं, या तो वो तिल्हारा जो उनका गर्दन में होता है उसके स्टार्ट से काट दें, थोड़ी सी जगह छोड़ के। रस्सियाँ उनके साथ ये ना हो कि वो लिपटी हुई हों, क्योंकि जानवर आपस में थोड़ा बहुत लड़ते वगैरह भी हैं, तो वो ख़तरा होने का चांस मिनिमम हो। आसपास पे कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट ना हो, कोई बिजली का बोर्ड ना हो। तो इस तरह के आपने प्रोटोकॉल्स फॉलो करने हैं जानवर के लिए। 15 डेज़ का मैंने आपको गाइड कर दिया है। आहिस्ता आहिस्ता आपने उसको फीड के ऊपर लाना है, आपने जो भी वंडा वगैरह देना है और घास वगैरह करनी है, मेडिसिन से लगानी है ये वाली। तो इंशाल्लाह आपका काम ज़बरदस्त चलेगा। फर्स्ट डे से आपको टेंशन की ज़रूरत नहीं। और ये बात है, अगर आपने कमर्शियल तौर पे फार्मिंग करनी है तो 200 kg से कम वाले जानवर के बारे में आप सोचें भी ना। जितने जानवर डाल सकते हैं 200 kg वाले डालें, कट्टा हो या बच्चा। उनकी ग्रोथ ज़्यादा होती है, उनकी हड्डियाँ की ग्रोथ हुई हुई होती है। छोटा जानवर लेंगे, उसकी हड्डियों की ग्रोथ होनी है पहले, उसके बाद उसने वेट इंक्रीज़ करना है।
200 kg वाले मैक्सिमम जानवरों की हड्डियों की ग्रोथ हुई होती है पूरी, सिर्फ उसमें अपना मीट प्रोड्यूस करना है, गोश्त बढ़ाना है अपना, तो वो सबसे मैक्सिमम प्रॉफिट पे होता है। और बाकी आपकी कोई भी क्वेश्चन हैं तो आप मुझे कमेंट में क्वेश्चंस लिख सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको पूरा गाइड करूँगा। अगर आप बिल्कुल न्यू हैं इस काम में, आप मुझसे कांटेक्ट करें कमेंट में, और मैं इंशाल्लाह आपसे रब्ता करता हूँ, आपको हर चीज़ के बारे में गाइड करूँगा इंशाल्लाह फ्री ऑफ कॉस्ट, और ताकि मैं वो लॉस आप ना करें जो मैंने लॉस किए स्टार्ट में, और फिर मैं बिज़नेस में कामयाब हुआ, आप फर्स्ट डे से ही कामयाब हों। तो बिल्कुल फील फ्री टू कॉन्टेक्ट मी, एंड आज के लिए इतना ही है। थैंक यू। आपसे दोबारा गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरी हर वीडियो टाइमली मिल जाए। एंड अल्लाह हाफिज़।